गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वंस अगेन गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। गुड मॉर्निंग सर, वंस अगेन वेलकम बैक इन सोशल साइंस सब्जेक्ट लाइव क्लास। गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। गुड मॉर्निंग। ओके, सो वंस अगेन वेलकम बैक टू ऑल ऑफ यू इन सोशल साइंस सब्जेक्ट लाइव क्लास फॉर स्टैंडर्ड 8. Okay, just I am taking out the yesterday's attendance so that we could have a fair idea. Well, so Aryan Engelwar, where is Aryan? Aryan Engelwar was absent yesterday. Then Angeri Kula Shashank was absent yesterday. Then after Anshu Shah, then Digesh Barhate, are you present today? Why you didn't attend the class yesterday? Sir, there was network problem. Okay, okay. And there is a usual problem with the Gauri Chauhan and Himanshi Hanumate. Had you attend the class yesterday? Yes, sir. Okay, so today you have sent the request from another number. Yes, sir. Beta, why it is happening? Now it is creating the confusion for me also. Okay, then. Morning, sir. Yesterday class you have attended with which number, Anmante? हिमांशी, कल का जो क्लास, कल का क्लास तुमने कौन से नंबर से अटेंड किया था? सर, आई अटेंडेड फ्रॉम माय मदर्स फोन। हाँ, परंतु यहाँ पर ओके, इफ यू हैव अटेंडेड अथर्व हनुमंते से जो लगा हुआ है ना? यस सर। ठीक है, ओके। So then Kapil Srivastava was absent yesterday. Is Kapil present right now? Kapil Srivastava? Yes, sir. Why you was absent yesterday? The network issue. Network issue. Now you continue today, okay? Chali. Yes, sir. Switch off karo. Then Neha Kumari, she was absent. Then Ritanshu Nikhade, Rashmi Balki and Rohit Uge. These four are the continuous issues. Srushti Matte, no, it's okay. She attended from another number. Tanvi Bobhate, Jay Korase, are you present? Jay Korase, Samiksha Ghantawar, Vedshri Bhojekar. Yes, sir. Why you was absent yesterday? Sir, I was present yesterday. No. Your two numbers are there. With both the number you was absent. You have joined the class with how many numbers? Sir, it's a get with three numbers, but I deleted one, but it was not deleting the account. Beta, you can't delete na, only I can delete it. Okay, you have attended with 5235. So which number should I delete? Sir, that 96 number. And the number is 96236558 47. Yes, sir. Okay, so that I will delete. Okay. Okay, sir. Because it is happening that the one single student is joining with three number, four numbers, it always create a problem for taking attendance also.
चलो दो नंबर तक तो समझ में आता है ना। सुजल थीरे, सुजल। यस सर। ये बताओ तुम्हारा एक नंबर है जिसमें वो चश्मे वाली इमोजी बनी है, तो तुम काफी दिनों से उस नंबर से अटेंड नहीं कर, अच्छा आज ये वाले नंबर से अटेंड हो रहा है क्या? यस सर। ओके सो तुम्हारे दोनों नंबर कंटिन्यू रखना है। यस सर। ठीक है, ओके थैंक यू। सो ये समवन प्लीज कॉल समीक्षा घंटावार एंड जय कोरा से इफ दीज आर योर फ्रेंड्स। ओके क्लास के बाद कभी भी उनको बोल, क्लास के बाद दोनों को बोलना। ओके सर। एंड समवन कांटेक्ट टू तन्वी बोभाटे आल्सो। ठीक है। ओके सर। हां एनीवन प्लीज कांटेक्ट तन्वी बोभाटे एंड रितांशु रश्मि बल्कि एंड रोहित उगे। चलिए वेल सो इट इज ऑलरेडी 6 मिनट्स वी हैव टेकन फॉर ऑल दीस थिंग्स सो लेट अस कंटिन्यू द सेक्शन वेयर वी हैव लेफ्ट इन यस्टरडेस सेशन। यस इज इट विजिबल नाउ? इज इट? यस सर। यस सर। नाउ सो ठीक है। So the colonial official came with a solution, है ना? कल हमने डिस्कस किया था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो कॉलोनियल ऑफिशियल्स थे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने क्या किया, बहुत बड़ा एरिया फॉरेस्ट का रिजर्व फॉरेस्ट के रूप में कंजर्व कर दिया। ठीक है, परंतु उसके कारण क्या हुआ, उन्हें समस्या आई। समस्या क्या आई कि फॉरेस्ट में यदि कोई रहेगा ही नहीं, यदि फॉरेस्ट में कोई रहेगा ही नहीं तो फिर उन्हें लकड़ी काटने के लिए, लकड़ी को जंगल के इंटीरियर पार्ट से फॉरेस्ट डेपो तक लाने के लिए लेबर कहां से मिलेगी? ओके सो द ऑफिशियल केम अप विद ए सॉल्यूशन। जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अधिकारी थे उन्होंने इस समस्या का एक हल निकाला। हल क्या था? दे डिसाइडेड दैट they would give home cultivator small patches of land in the forest and allow them to cultivate these on the condition that those who lived in the villages would have to provide labor to the forest department and look after the forest. to samasya kya jo problem aayi thi mazdooron ki kami, to us problem ka kya solution nikla? प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन निकाला? दे वुड गिव होम कल्टीवेटर स्मॉल पैचेस ऑफ लैंड इन द फॉरेस्ट। उन्होंने ये डिसाइड करा कि जो होम कल्टीवेटर हैं, उन्हें फॉरेस्ट में, जंगल में छोटे छोटे टुकड़े परमानेंटली दे दिए जाएंगे एंड दे वुड अलाउड टू कल्टीवेट दीज ऑन द कंडीशन। उन्हें इन फॉरेस्ट एरिया में कल्टीवेशन करने की परमिशन दे दी गई। ठीक है, परंतु परमिशन किस शर्त पर मिली? कि आपको इस जंगल में रहने की परमिशन है, इतनी जमीन पर आप खेती करते रहो। शर्त यह है कि इसके बदले में आपको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लिए लेबर मतलब मजदूरी करनी पड़ेगी, यानी जब जंगल में पेड़ों की कटाई का सीजन होगा उस समय पर दे हैव टू वर्क फॉर द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। एंड जब जंगल की कटाई का समय नहीं भी है, एट दैट टाइम दे हैड टू लुक आफ्टर द फॉरेस्ट। उन्हें किसकी देखभाल करनी है? फॉरेस्ट की देखभाल करनी। सो इन मैनी रीजन्स फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एस्टैब्लिश्ड फॉरेस्ट विलेजेस टू एंश्योर ए रेगुलर सप्लाई ऑफ चीप लेबर। इसलिए हिंदुस्तान के अलग अलग इलाकों में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने फॉरेस्ट विलेजेस एस्टैब्लिश किए। ठीक है, और उन लोगों से जंगल की कटाई का काम और जंगल की देखभाल का काम करवाया जाता था। इज इट क्लियर अप टू हियर आसमी? आसमी यहां तक समझ में आ गया? यस सर।
Okay, chale. So now next, ठीक है. अभी यहाँ पर listen, there is a small source, source to, a source यानि उस प्रकार के पुराने records यहाँ पर ऐसे source हमें शो होते हैं जिससे उस जमाने की conditions के बारे में पता चलता है, ठीक है. ओके, so इसको मैं पढ़ करके आप लोगों को बता रहा हूँ कैसे. इन दिस लैंड ऑफ इंग्लिश हाउ हार्ड इट इज टू लिव, ये उस पोयम का एक प्रकार से टाइटल हम कह सकते हैं. अब इसका मतलब क्या है, तो एक आदिवासी व्यक्ति था, एक आदिवासी व्यक्ति था जिसने ब्रिटिशर्स के टाइम पीरियड में आदिवासियों की कंडीशन को लेकर के एक गाना या पोयम लिखी, ठीक है. तो उस पोयम को एक इंग्लिश ऑफिसर ने इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया, ठीक है. तो ये जो सोर्स टू है ये उसी चीज की कहानी, ठीक. अभी इसको कैसे वो समझते हैं, ठीक. तो इन द 1930s बैरियर एल्विन विजिटेड द लैंड ऑफ द बेगा, अ ट्राइबल ग्रुप इन द सेंट्रल इंडिया. He wanted to know about them, their customs and practices, their art and folklore. He recorded many songs that lamented the hard time the Begas were having under British rule. ठीक है, तो उसने ब्रिटिशर्स के रूल में किस प्रकार की प्रॉब्लम्स वो लोग फेस करते थे उसकी एक सॉन्ग या पोयम लिखी. In this land of the English, how hard it is to live. अंग्रेजों के इस राज्य में इस जमीन पर रहना बड़ा मुश्किल है. इन द विलेज सिट्स द लैंडलॉर्ड, ठीक है, गांव में एक जमींदार है. इन द गेट सिट्स द कोटवार, गांव के सीमा पर कोटवार बैठा है. इन द गार्डन सिट्स द पटवारी, ठीक है, गार्डन ने आसपास के जो बगीचे हैं उस पर पटवारी का कंट्रोल है. इन द फील्ड सिट्स द गवर्नमेंट, है ना, खेतों पर गवर्नमेंट का कंट्रोल. एक टू पे कैटल टैक्स वी हैव टू सेल काउ, कैटल टैक्स यदि देना है तो काउ बेचना पड़ती है. टू पे फॉरेस्ट टैक्स वी हैव टू सेल बफेलो, फॉरेस्ट का टैक्स देना है, जंगल से कोई सामान लाना है तो हमें क्या बेचना पड़ेगी, बफेलो. टू पे लैंड टैक्स वी हैव टू सेल बुलक, जमीन का लगान देना है तो हमें अपने बैल तक बेचने पड़ते थे. हाउ आर वी टू गेट अवर फूड, अब इस पूरी दिक्कत में हम अपने भोजन का इंतजाम कैसे करें, पेट कैसे पालें, इन दिस लैंड ऑफ द इंग्लिश. ओके, दिस इज व्हाट द पोयम, दिस इज व्हाट द पोयम. ओके, ये एक पोयम है जो किसने लिखी, आदिवासियों ने लिखी और उसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन. चलिए, समीक्षा राजूरकर, समीक्षा. यस सर. हाँ, अभी तक मैंने पोर्टफोलियो के लिए कोई एक्टिविटी दी है? यस सर. हाँ, कौन सी एक्टिविटी दी थी बेटा? सर मैं आंसर मैंने शायद रिसोर्सेज वाला दिया था ना. यस अनुष्का रॉय, स्टॉप. अनुष्का रॉय, स्टॉप टॉकिंग. ओके, अस्मी, एक जन अस्मी आप बोलो. Sir, you given the activity on resources. I have given the activity on resources. Okay. Now this is the second activity. ये आपकी क्या है? Second activity है तो आप notebook के top पर लिखेंगे activity 2. जहां रेड मार्जिन
खत्म होती है उसके नीचे की पहली ब्लू लाइन पर आप इसका टाइटल लिखेंगे, इन दिस लैंड ऑफ द इंग्लिश हाउ हार्ड इट इज टू लिव। उसके बाद नीचे आप क्या लिखेंगे, ये वाली पोयम। इज इट क्लियर? यस सर। यस सर। अब ये आपने कंप्लीटिंग दिस एक्टिविटी वी हैव टू सेंड इट टू यू। नो बेटा, मुझे कोई भी एक्टिविटी व्हाट्सएप पर नहीं भेजना है। मैं ये जब 10-15 एक्टिविटी इकट्ठी हो जाएंगी उसका फिर एक सिंगल पीडीएफ बुलवाऊंगा, ठीक है? ओके सर। ओके, डोंट सेंड मी ईच एंड एवरी एक्टिविटी। चलिए अब ये जो है, ओके सर, ये आपकी एक एक्टिविटी टेक्स्ट बुक में से है, ठीक है? अब आपको इसी से रिलेटेड एक स्मॉल इंग्लिश पोएम इंटरनेट से सर्च करके ढूंढना है, ठीक है? अब नेट पर आप सर्च कैसे करेंगे, ठीक है? तो जो जिस तरीके से आपकी पोएम का ये टाइटल है ना, इन दिस लैंड ऑफ द इंग्लिश हाउ हार्ड इट इज टू लिव, ठीक है? तो आप जो अगली पोएम नेट से ढूंढोगे उसका टाइटल होगा प्लाइट ऑफ द फार्मर्स, PLIGHT, प्लाइट ऑफ द फार्मर्स। समझ में आया? यस सर। अब प्लाइट ऑफ द फार्मर्स है तो जब आप नेट पर सर्च करेंगे इस पर गूगल पे, तो आप ऐसे टाइप करेंगे पोयम ऑन द प्लाइट ऑफ फार्मर्स, ठीक है? आपने सर्च किया और इस टाइप की क्या आएगी, पोयम्स वगैरह आएगी। समझ में आ रहा है? यस सर। यस सर। उसमें से जो पोएम आपको अच्छी लगे, प्रॉपर लगे। ये किसी का माइक ऑन रह गया, बंद करो। तो जो पोएम आपको ठीक ठाक लगे दैट यू कुड राइट, ठीक है? सो प्लीज राइट दैट पोएम। इज इट क्लियर? यस सर। Any doubt? No sir. No sir. No sir. No sir. No sir. No sir. Now, so you have to write now two poems. Okay, this is activity two. So this should be the title of your poem and this poem. Okay, and the second poem you have to search from internet. Okay, and what should be the title of the poem? Plight of the Farmer. Plight of the Farmer. और जैसे मैंने आपको Google पर सर्च करके बताया, वो लिख करके आप सर्च कर सकते हैं। Is it clear? Yes sir. Yes sir. Now, so let us continue. So many tribal groups reacted against the colonial forest law. बहुत सारे जो ट्राइबल ग्रुप्स थे, they reacted against the colonial forest law. बहुत सारे ट्राइबल पीपल्स ने इन फॉरेस्ट लॉ के अगेंस्ट में विद्रोह किया, ठीक है? यानी मोस्ट ऑफ द
tribal people did not accept this forest law easily. Okay, they did something against this forest law. So they disobeyed the new rules, continued with practices that were declared illegal, and at times rose in open rebellion. They disobeyed the new rules. Okay, जो tribal people थे उन्होंने कई बार जो new rules थे जो नए नए rules थे उनको disobey किया. Continued with practices. ठीक है, वो सारे काम उन्होंने continue रखे that were declared illegal. जिन्हें क्या माना जाता था? Illegal माना जाता. And at times rose in open rebellion. और कई बार उन्होंने open rebellion, खुलेआम विद्रोह भी किया. Such was the revolt of Songram Sangma in 1916 Assam. ठीक है, and the forest सत्याग्रह of the 1930 in the central provinces. ठीक है, तो इस प्रकार का जो आदिवासियों का revolt था वो 1906 में कहां पर हुआ? आसाम में. एंड लाइकवाइज इन 1930 इन सेंट्रल प्रोविंसेस, आज का जो छत्तीसगढ़ का इलाका है, छत्तीसगढ़ के आसपास के एरिया में इसी तरीके से 1930 में क्या हुआ? फॉरेस्ट सत्याग्रह. एक ना नेक्स्ट इज द नेक्स्ट टॉपिक इज द प्रॉब्लम विथ ट्रेड. What is the next topic? Ask me. What problem is the next problem with trade? Gauri Landge, beta, what is the next topic? The problem with the trade. Trade. Chaliye, switch on your video. Good. Digesh, good. Okay, you can now switch off. So during the 19th century, tribal groups found that traders and moneylenders were coming into the forest more often. Now during the 19th century, मतलब 1800 के शुरुआत से, ठीक है? Tribal groups found that traders and moneylenders were coming into forest more often. है ना, यानी कुल मिलाकर जो ट्रेडर्स थे, बिजनेसमैन थे और मनी लेंडर्स थे, वो लगातार कहां पर? जंगल के आसपास के इलाकों में आना शुरू. व्हाई डिड दे केम इनटू द फॉरेस्ट? दे वांटिंग टू बाय फॉरेस्ट प्रोड्यूस. जो ट्रेडर्स थे वो क्या करते थे? फॉरेस्ट प्रोड्यूस, यानी जंगल से पैदा होने वाली जो वस्तुएं हैं उन्हें खरीदने के लिए ये लोग कहां आते थे? फॉरेस्ट में आते थे. मनी लेंडर्स क्या करेंगे? दे वेर ऑफरिंग कैश लोन. मनी लेंडर्स क्या करते थे? कैश लोन प्रोवाइड करते थे. एंड दे वेर आस्किंग देम टू वर्क फॉर वेजेस. और इन लोगों को वेजेस, वेजेस मतलब सैलरी के बदले काम करने के लिए कहते. जो ट्रेडर्स थे, व्यापारी थे और मनी लेंडर्स थे, ये अक्सर जंगल के गांव में आते थे. ठीक है, जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस था, जंगल से पैदा होने वाली जो वस्तुएं थी वो खरीदते थे. मनी लेंडर्स उन्हें पैसा उधार देते थे और उन्हें कई बार अपने लिए मजदूरी करने को भी कहते. इट टुक ट्राइबल ग्रुप्स सम टाइम टू अंडरस्टैंड the consequences of what was happening. जो tribal groups थे उन्हें इन सारी घटनाओं का, इन conditions का कारण पता करते करते काफी समय लग गया. ठीक है, let us consider the case of the silk grower. तो हम बहुत lot of things happened in different parts of the country. So here we are going to take an example from one forest region. Okay, and that is the silk grower. यहाँ हम एक condition के बारे में पढ़ेंगे. Now the condition is for the silk growers. Now who were the silk growers?
All of you had heard about the cocoon. Srishti? Yes, sir. Pragya Bhumiya. Pragya Bhumiya. Cocoon ke baare mein suna hai. Yes, sir. Cocoon se kya nikalte hai? What do we obtain from cocoon? Silk. So यहाँ हम एक आदिवासी कम्युनिटी के बारे में डिस्कस करेंगे जो क्या पालती थी, कोकून पालती थी, ठीक है ना. So in the 18th century, Indian silk was in demand in European market. 18th सेंचुरी की शुरुआत से ही इंडियन सिल्क वॉज इन डिमांड इन यूरोपियन मार्केट. जो इंडियन सिल्क था वो यूरोपियन मार्केट में काफी डिमांड में था. क्यों था? बिकॉज द फाइन क्वालिटी ऑफ इंडियन सिल्क वॉज हाईली वैल्यूड एंड एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडिया इंक्रीज. ठीक है, ऐसा क्यों था? क्योंकि इंडिया का जो सिल्क था, यानी इंडियन सिल्क जो था, उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी, इसलिए इट वॉज हाईली वैल्यूड, उसकी कीमत बहुत ज्यादा मिलती थी. एंड एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडिया इंक्रीज रैपिडली. इसके कारण इंडिया से सिल्क का जो एक्सपोर्ट है वो क्या बहुत तेजी से बढ़ना शुरू हुआ. एज अ मार्केट एक्सपांडेड, जैसे जैसे इंडियन सिल्क की डिमांड बढ़ी, ठीक है, द कंपनी ऑफिशियल ट्राई टू एनकरेज सिल्क प्रोडक्शन टू मीट द ग्रोइंग डिमांड. तो जैसे जैसे इंडियन सिल्क की डिमांड यूरोपियन मार्केट में बढ़ना शुरू हुई, वैसे वैसे जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने कोशिश करी कि सिल्क का प्रोडक्शन क्या हो और आगे. एक हजारीबाग इन प्रेजेंट डे झारखंड वॉज एन एरिया वेयर द संथाल रियर्ड कोकून. ठीक है, झारखंड में एक एरिया है, डिस्ट्रिक्ट है हजारीबाग. इन दैट हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट द संथाल आदिवासी रियर्ड द कोकून. जो संथाल आदिवासी थे वो कोकून पालते थे. द ट्रेडर्स डीलिंग इन सिल्क सेंट इन देयर एजेंट gave loans to the tribal people and collected the tokens. ठीक है, जो बड़े बड़े व्यापारी होते थे जो सिल्क खरीदते थे वो क्या करते थे, अपने एजेंट्स को जंगलों में भेजते थे. ये एजेंट्स ट्राइबल पीपल को, आदिवासियों को लोन देते थे एंड दे कलेक्टेड द टोकन, और उनसे क्या ले लेते थे, टोकन खरीदते थे. द ग्रोअर्स वर पेड रुपीज 3 टू रुपीज 4 फॉर 1000 टोकन. 1000 कोकून के कितने, 3 से 4 रुपए कुल दिए जाते. These were then exported to बर्दवान और गया. ठीक है, अब वहां पर सिल्क, कोकून से सिल्क निकालने की फैक्ट्रीज थी. ये जो कोकून थे ये बर्दवान जो बंगाल में है और गया कहां पर है, बिहार में, वहां भेज दिए जाते. एंड दीज वेर सोल्ड एट 5 times द प्राइस. ठीक है, 5 गुना ज्यादा कीमत पर आगे की फैक्ट्री को बेचते थे. द मिडिल मैन सो कॉल्ड बिकॉज दे अरेंज डील्स बिटवीन द एक्सपोर्टर एंड सिल्क ग्रोअर मेड ह्यूज प्रॉफिट. ठीक है, ये जो मिडिल मैन था इसको क्या मिलता था, बहुत ज्यादा प्रॉफिट मिलता था, है ना. 1000 कोकून कितने में खरीदे, 3 रुपए में, और बेचे कितने में, 18 से 20 रुपए में. तो सीधे सीधे इसको 1000 कोकून पर 15-20 रुपीस का बेनिफिट. बट द सिल्क ग्रोअर्स अर्न वेरी लिटिल. जो सिल्क ग्रोअर्स थे, जो आदिवासी थे, उनको बहुत कम कमाई होती थी. बिकॉज ऑफ दैट मैनी ट्राइबल ग्रुप सॉ द मार्केट एंड द ट्रेडर एज देयर मेन एनिमी. जैसे जैसे ये सिचुएशन किसको पता चली, ट्राइबल लोगों को पता चले. तो जैसे जैसे ये कंडीशन ट्राइबल कम्युनिटी के लोगों को समझ में आई,
उनको ये समझ में आने लगा कि जो ट्रेडर्स हैं और जो खरीदने बेचने की जो व्यवस्था है ये क्या है, उनका मेन एनिमीज है। ठीक है, क्यों? क्योंकि इस कंडीशन में क्या है कि जो मिडिल मैन है वो आदिवासियों का क्या करते हैं, एक्सप्लॉयटेशन करते हैं। ठीक है, दे आर परचेजिंग द प्रोडक्ट एट लो प्राइसेस एंड दे आर अर्निंग द मोर प्रॉफिट। तो ये बात किसको धीरे धीरे समझ में आना शुरू हो गई, आदिवासियों को समझ में आना शुरू। इज इट क्लियर अप टू दिस पॉइंट? Yes, sir. So the next section is the plight of the tribals. Okay, now, so अगला section क्या है? The search for work. Okay, now, इस section में हम basically क्या discuss करेंगे? इस सेक्शन में हम ये डिस्कस करेंगे कि व्हेन द आदिवासी पीपल वेयर फोर्स्ड टू लीव देयर फॉरेस्ट एरिया, जब आदिवासियों को अपने जंगल छोड़कर जाने पर मजबूर होना पड़ा, जब आदिवासियों को जंगल छोड़कर जाने पर मजबूर होना पड़ा, देन व्हाट दे डिड, तो फिर उन्होंने क्या की? So the plight of the tribals, plight मतलब परेशानी. So the plight of the tribals who had to go far away from their homes in search of work was even worse. वो आदिवासी जो जंगल छोड़ करके, ठीक है, दूसरे स्थानों पर काम की तलाश में गए, उनकी समस्याएं और भी ज्यादा थी। किस प्रकार? From the late 19th century, tea plantations started coming up and mining became an important industry. ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि 19th century की शुरुआत से ही, ठीक है, आसाम और इसके आसपास के पहाड़ी इलाकों में ब्रिटिशर्स ने क्या स्टार्ट किए? They have started tea plantation. What have they started? टी प्लांटेशन एंड माइनिंग मतलब कोल माइंस भी उसी समय पर शुरू हुई। ठीक है, तो 19th सेंचुरी के आसपास टी प्लांटेशन मतलब चाय के बड़े बड़े बागान लगना शुरू हुए और उसी समय पर कोल माइनिंग की बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज ओपन। इन दिस इंडस्ट्रीज ट्राइबल्स वेयर रिक्रूटेड। ये जो इंडस्ट्रीज थी इसमें किसको काम पर लगाया गया? ट्राइबल्स। तो ट्राइबल्स वेयर रिक्रूटेड, रिक्रूटेड मतलब भर्ती करना, काम पर रखना। तो ट्राइबल्स वेयर रिक्रूटेड इन लार्ज नंबर्स टू वर्क इन द टी प्लांटेशन ऑफ आसाम एंड इन द कोल माइंस ऑफ झारखंड। तो ट्राइबल लोगों को आसाम के टी प्लांटेशंस में और झारखंड के कोल माइंस में काम करने के लिए लगाया गया। दे वर रिक्रूटेड थ्रू कॉन्ट्रैक्टर्स। ठीक है, ये जो मजदूर थे, आदिवासी जो थे, इन्हें कॉन्ट्रैक्टर्स के जरिए काम पर रखा जाता। नाउ दीज कॉन्ट्रैक्टर पेड देम मिजरेबली लो वेजेस। ये जो कॉन्ट्रैक्टर्स होते थे ये इन आदिवासियों को लो वेजेस, बहुत कम सैलरी देते थे एंड एट द सेम टाइम प्रिवेंटिंग देम फ्रॉम रिटर्निंग होम। और ये और क्या करते थे, इन आदिवासियों को हर वापस जाने से भी रोकते थे। यानी इस तरीके से आदिवासी लोगों को पकड़ करके रखा जाता था कि दे वेर नॉट अलाउड टू गो बैक देयर होम। आदिवासी लोग अपने घर भी वापस नहीं जा पाते थे। यहां तक बात आई समझ में? यस सर। यस सर। यस सर। यस सर। ठीक। सो
This is 9:30 students, ठीक है? So we will do only this section. ये वाला section हम करेंगे and then we bind up. So the next section is closer look, है ना? So इसमें basically हम पढ़ेंगे कि how did the different Adivasi people revolted. So through the 19th and 20th century. 19 मतलब from 1800 and 20th मतलब from 1900. The tribal groups in different parts of country rebelled against the changes in law. ठीक है? So in 150-200 सालों तक अलग-अलग time period में जो tribal groups थे, जो tribal population थी, they revolted. Anisha साहा बंद करो माइक. So they rebelled against the changes in law, the restriction on their practices and the new taxes that they had to pay. Okay, जो tribal groups थे, उन्होंने इन सारी conditions के against में क्या किया? Revolt किया. Okay, for example, the coal community rebelled in 1832-31. Sankhar tribal revolt in 1855. Then in central India, the Bastar rebellion broke out in 1910. Then in Burli areas, it started in 1940. Okay, the movement that Birsa Munda led was one such movement. ठीक है, तो आदिवासियों ने अलग अलग टाइम पीरियड में, ठीक है, they have revolted in different parts of India. So one such revolt was a revolt of बिरसा मुंडा. ऐसा ही एक रिवॉल्ट किसका था? बिरसा मुंडा का. सो दिस वी विल डिस्कस, दिस वी विल डिस्कस इन टुमारोज सेशन. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे स्टूडेंट्स. थैंक यू. थैंक यू सर.